ये देखो, जैसे कि हम बता रहे थे कि हम टूल रूम इंजीनियर्स भी हैं, तो ये हाफ नट्स है जो मशीन के हैं, राजकोट की मशीन के जो स्पेशल मॉडल्स आते हैं इनके, राजकोट का होगा कौन सा भी होगा, तो ये वाले एज पर योर रिक्वायरमेंट ये भी हम बनाते हैं। जो भी आपको चाहिए, आपका जो मशीन में कोई भी पार्ट खराब है तो यू कैन सिंपली सेंड एम सैंपल टू अस, और जो हम आपको एज इट इज सैंपल के अकॉर्डिंग आपको हम बनवा के दे सकते हैं। एक ये 6x6 की स्लाइड और जा रही है, ये आपकी 6x6 की एक स्लाइड और है, ये है 8x8 की VRL में जा रही है। ये जो सुबह दिखा था उसके अलावा एक और सामान जा रहा है।